Good afternoon, students. Today we are going to learn poem Daffodils, which is also known by other name I Wandered Lonely as a Cloud. It is written by a great nature poet named William Wordsworth. So let's begin the poem. I will explain the poem in English and Hindi. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. इन लाइनों का मतलब है कि पोएट अपने आप को बादल से कंपेयर कर रहे और बोल रहे हैं कि जैसे बादल फ्लोट करते हैं वेल्स एंड हिल्स पर, मतलब कि घाटी और पहाड़ी पर जैसे घूमते हैं अकेले, वैसे ही पोएट भी घूमने निकले हुए हैं. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. और नेक्स्ट स्टांजा में वो बोल रहे हैं कि जब वो घूम रहे थे तो अचानक उनकी नज़र एक झुंड पे पड़ती है और वो जो झुंड है वो गोल्डन डैफोडिल्स का होता है. बिसाइड द लेक बीनीथ द ट्रीज. और वो जो झुंड वो देखते हैं वो झील के किनारे पर और पेड़ों के नीचे होता है. फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. और वो झूमने और नाचने लगते हैं हवा के जैसे. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. और नेक्स्ट स्टांजा में वे बोल रहे हैं कि जैसे कंटिन्यूस स्टार शाइन करता है, ट्विंकल करता है और मिल्की वे में जब बहुत सारे स्टार्स होते हैं, उसी तरह का वो कंपेयर कर रहे हैं कि जब उन्होंने झुंड देखा डैफोडिल्स का तो उन्हें भी वो फ्लावर्स शाइन करते हुए दिखाई दे रहे थे. दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन. और जो उन्होंने झुंड देखा था वो स्ट्रेच नेवर एंडिंग लाइन की तरह था, मतलब कि वो एक कतार में था और इतने सारे फूल एक साथ थे कि ऐसा लग रहा था मानो उनकी जो कतार है फूलों की वो कभी ख़त्म ही नहीं होगी. अलॉन्ग द मार्जिन ऑफ अ बे. और वो जो फूलों के कतार थी वो इतनी लंबी थी कि पूरे झील के किनारे तक फैली हुई थी. 10,000 सॉ आई एट अ ग्लांस. और पोएट बोल रहे हैं कि उन्होंने एक झलक में करीब करीब 10,000 डैफोडिल्स एक साथ देखे. टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस. और ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने सर को हिला के नाच रहे हैं, झूम रहे हैं. द वेव्स बिसाइड देम डांस बट दे आउटडिड द स्पार्कलिंग वेव्स इन ग्ली. और नेक्स्ट स्टांजा में वो बोल रहे हैं कि जो वेव्स थी, जो उभाव था पानी का, वो भी नाच रहा था, लेकिन वो आउटडीट था. आउटडीट मतलब कि वो उतना अच्छा नहीं था, उससे बेटर जो डैफोडिल्स के फ्लावर थे वो नाच रहे थे. अ पोएट कुड नॉट बट बी गे इन सच अ जॉक्यूट कंपनी. और जब वो झूमते हुए उन डैफोडिल्स के फूलों को देखते हैं पोएट, तब उन्हें लगता है कि उनके अंदर की सारी चिंताएं ख़त्म हो चुकी है, उनका हार्ट बिल्कुल हल्का हो चुका है, लाइट हार्टेड हो गए हैं, वो बिल्कुल केयर फ्री हो गए हैं डैफोडिल्स की कंपनी मिलते ही. आगे वो बोलते हैं आई गेज्ड एंड गेज्ड बट लिटिल थॉट. उसमें वो बोल रहे हैं कि जब वो एक साथ एक ही नज़र से उन डैफोडिल्स को कंटिन्यू देखते रहते हैं, तब उन्हें लगता है एक विचार अपने मन में कि वॉट विल द शो टू मी हैड ब्रॉट. मतलब कि उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उन्हें पूरा खुशी का खजाना मिल गया है उन फूलों को देखकर. फॉर ऑफेंट ऑन माई कोच आई लाई इन वैकेंट और इन पैसिव मूड. और वो बोल रहे हैं कि जब वो खाली बैठे रहते हैं अपने कोच के ऊपर में, जब वो वहाँ पे लेटते हैं और उनका जो दिमाग है वो बिल्कुल शांत और खाली होता है, तब दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई विच इज़ द ब्लीस ऑफ सॉलिट्यूड. तब उनकी आँखों के सामने वही डैफोडिल्स का झुंड आ जाता है और उन्हें ऐसा लगता है कि उनके जीवन का वो बहुत ही हसीन पल था. एंड देन माई हार्ट विद प्लेजर फील्स एंड डांसेस विद द डैफोडिल्स. और लास्ट में वो बोलते हैं कि जब वो अपने हसीन पल को याद करते हैं, जब उन फूलों के बारे में वो सोचते हैं, तब उनका दिल पूरा खुशी से भर जाता है और उन्हीं डैफोडिल्स की तरह नाचने लगता है, डांस करने लगता है. तो आई होप आपको पोएम समझ आ